शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने ले लेना है 2 कप ऑयल। ऑयल के बाद इसमें हमने स्लाइस्ड अनियन ले लेनी है, 2 बड़े दरमियाने साइज़ के थे ये, ठीक है। छोटी छोटी नहीं लेनी, बड़ी लेनी है। उसको हमने स्लाइस करके इसमें हमने फ्राई होने के लिए रख देना है, तेल में डाल देना है। अब हमने इसको अच्छे से ब्राउन कर लेना है, ठीक है। ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना, जली जली जो लगती है वो वाली ब्राउन नहीं करनी है, बिल्कुल मीडियम ब्राउन करनी है। ये मेरी प्याज यहाँ पे गुलाबी हो गई थी, मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ। ये देखें प्याज कितनी अच्छी गुलाबी गुलाबी पिंक सी हुई है, ठीक है। अभी हमने इसको थोड़ा और ब्राउन करना है, ब्राउन होने तक हमने इसको देखना है। ये देखें जी, इतना हमने ब्राउन कर लेना है प्याज को। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। 2 चम्मच आपने अदरक लहसुन का पेस्ट करना है, ठीक है, क्योंकि ये हमारी चिकन में नमक नहीं आने देता, स्मेल नहीं आने देता, ठीक है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है प्याज के साथ, ताकि ये अच्छी सी खुशबू दे दे, ठीक है। गोश्त में भी खुशबू दे दे और उसकी सारी स्मेल ख़त्म कर दे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, मिक्स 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 करने के बाद इसमें हमने जो ऐड करना है वो है हमारा चिकन, ठीक है। आप जितनी भी बिरयानी जितने भी पर्सन हो उतना चिकन आप ले लीजिएगा। मैंने हाफ़ kg चिकन लिया था, ठीक है। चिकन के बाद हमने इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देना, ताकि अदरक लहसुन और प्याज इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी स्मेल ना आए इसमें, ठीक है। चिकन की जो स्मेल होती है ना वो ना आए। चलें जी, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमने 2 से 3 मिनट के लिए इसकी भुनाई करनी है, ताकि इसका कलर चेंज हो जाए चिकन का ऑयल के साथ, ठीक है। ये देखिए हमारा कलर चेंज हो गया, कितना प्यारा कलर आया। इसमें हमने 1 टेबल स्पून नमक ऐड करना है, ठीक है। नमक के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, ठीक है। सिर्फ अभी नमक ऐड करना है। मिक्स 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 मिक्स। अच्छा जी, अब हमने इसको क्या करना है, इसमें हमने इसको भून लिया। अब इसमें जो टमाटर हमने, मतलब मैं तो उसको चॉप कर लेती हूँ, बिल्कुल ही क्रश कर लेती हूँ। इसको मैं फ्रीज़ करके रखती हूँ टमाटरों को क्रश, उसके बाद अच्छे हो जाते हैं और बड़े बड़े ना बट्टे नहीं बनते, टमाटरों के छिलके भी नहीं आते हैं और जल्दी गल भी जाता है। ये हमने टमाटर अच्छे से इसमें कर दिया, टमाटरों ने पानी छोड़ दिया। अब हम इसमें डालेंगे नेशनल का बिरयानी मसाला, ठीक है। ये मैं अभी आपको पैकेट वाले मसाले की बनाना सिखा रही हूँ, इंशाल्लाह आगे मैं आपको घर के मसाले की बनी बिरयानी भी दिखाऊँगी जी। 1 पैकेट हमने इसमें नेशनल बिरयानी का डाल देना है, ठीक है। उसको अच्छे से मिक्स कर लेना। आधा कप या 1 गिलास पानी आपने इसमें ऐड करके इसको पकने के लिए छोड़ देना है, ग्रेवी तैयार होने के लिए। ये देखिए जी, हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है। 15 से 10 मिनट में हमने इसको पकने दिया। हमारा चिकन भी टेंडर हो चुका है, गल चुका है। अब हम इसको सेपरेट कर देंगे, ठीक है। और अब हमने जो बॉयल चावल किए हुए थे ना, ये मैंने सेपरेट से पहले बॉयल करके रख लिए थे बिरयानी के लिए। तय वाली बिरयानी बना रही हूँ मैं, तो उसके लिए हमें पहले से ही चावल बॉयल करके रखने पड़ते हैं, ठीक है। इसमें मैंने कुछ ज़्यादा नहीं डाला, गरम मसाले डाले पानी में और नमक डाला और चावलों को बॉयल होने रख दिया था, ठीक है। अब हम इसको दम लगाने लगे हैं। पहले 1 लेयर हमने चावलों की लेनी है, फिर हमने उसके ऊपर जो हमने ग्रेवी तैयार की हुई है, कोरमा तैयार किया हुआ है बिरयानी का, वो ऐड करना है, ठीक है। ये मैंने अच्छे से चावल फैला लिए। अब उसके ऊपर हमने डालना है कोरमा अपना, ठीक है। अच्छे से फैलाना है, बोटियाँ हमारी नज़र आए, सालन हमारा हैवी हो, मतलब गाढ़ा गाढ़ा रहे। जितना लिक्विड होगा उतना हमारा ये पानी शोरवा लगेगा, ठीक है। लेकिन हमने शोरमा नहीं, हमने कोरमे की ग्रेवी बनाई है, ठीक है। ये देखें ऐसे हमने इसको फैला देना है। ये हमारी 1 लेयर लगी है, ठीक है। इसके बाद हमने थोड़ा सा ग्रेवी और डालनी है ताकि भरा भरा लगे। चलिए जी, अब हम इसके ऊपर दोबारा एक चावलों की लेयर डालेंगे, ठीक है। ऐसे ही आप जितने भी पर्सन, मतलब आपने जितनी क्वांटिटी रखी होगी आपकी लेयर उतनी ही ज़्यादा डालेंगी, ठीक है। मैंने ये 4 to 3 पर्सनस के लिए बिरयानी बनाई थी अपने घर के लिए, तो ये मुझे 3 लेयर्स काफ़ी थी, ठीक है। आप जितने भी मेहमान हैं, कोई दावत अरेंज करें तो आप ज़्यादा लेयर्स बनाएंगे तो बहुत अच्छी उसकी कंसिस्टेंसी होगी, बहुत मज़े की बिरयानी बनेगी, ठीक है। वो देखें जी, मैंने चावल भी कर दिए थे, अब दोबारा लेयर लगाने लगी हम सालन के, ठीक है। इसको कहते हैं तय वाली बिरयानी, मतलब इसमें लेयर्स तय डलती हैं। सादी भी होती है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन ये बहुत मज़े की होती है, हमारे बहुत खाई जाती है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे ग्रेवी डाल दी। ग्रेवी के बाद हमने इस पर दोबारा चावलों की लेयर डालनी है। हमारी सारी लेयर्स डल के रेडी हो चुकी हैं। लास्ट में हमने इसमें ऐड करना है थोड़ा सा पानी लेके, इसमें जर्दे का रंग, ठीक है, फूड कलर होता है ना चावलों के लिए जो यूज़ होता है, येलो, वो हमने इसमें ऐड कर देना है, ठीक है, क्योंकि इससे हमारी बहुत अच्छी लुक आती है और थोड़ी सी ना खुशबू भी आती है। अब इसमें स्लाइस आप कुछ भी गार्निश कर दें या पुदीना भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्लाइस लीमू लिए थे और हरी मिर्च रख के मैंने इसको दम पे लगा दिया, ठीक है। दम मैं ऐसे लगाती हूँ कि कपड़ा ज़रूर बिछाती हूँ, कपड़ा ज़रूर रखती हूँ पतीले के अंदर, ताकि हमारा दम ख़राब ना हो। ये देखिए जी, हमारी गर्मा गर्म मज़ेदार चिकन बिरयानी तैयार हो चुकी है। इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत मज़े की सिंपल सी रेसिपी है, क्विक रेसिपी है,
बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। ठीक है, इसको खा के बताइएगा कैसी बनी है। बहुत मज़े की थी, हमने तो बहुत खाई थी, मतलब उसी टाइम ख़त्म हो गई थी 10 मिनट में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।